स्वागत है मेरे YouTube चैनल टीटी की दुनिया में। आज मैं आपको एक बार्बी डॉल दिखाने वाली हूँ। ये देखो फ्रेंड्स, कैसा लगा? जिसको अच्छी लगे वो इस वीडियो को लाइक कर देंगे। चलो अब मैं सीजर में कट कर दूंगी। तो फ्रेंड्स, ये है हमारा बार्बी। हाय बोल दो सब लोगों को, हाय, और लाइक और शेयर भी कर दो। फ्रेंड्स, आप लोग लाइक और शेयर भी कर देना। और फ्रेंड्स, पता है इसका एक छोटा डॉल है जो कि बैठ भी सकता है, और उसका बार्बी का एक चाचा ड्रेस है। आपको कौन सा पसंद आई? मुझे तो ऑरेंज वाला पसंद आई। और यहाँ पर एक मुकुट है, तो ये तो बार्बी को नहीं होगा इसलिए मैं पहन लूंगी। और ये है एक बोतल। तो ये देखो फ्रेंड्स, मैंने मुकुट पहन ली। ये मेरा बार्बी है और मैं पापा के बार्बी हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।